Hello my dear friends, welcome back to the lecture series of Judicial Examination. I am Dr. Waseem Ai Khan, Assistant Professor, Shri Shivaji Law College, Parbhani, Maharashtra, India. So today's point of discussion will be Section 101 to Section 104 of Indian Evidence Act 1872, which deals with the concept of burden of proof. So especially we will discuss what do you mean by burden of proof and on whom burden of proof lies under a special circumstances. तो आज का हमारा point of discussion है burden of proof के चार section हम discuss करने वाले हैं. Section 101 से लेकर section 104 हम discuss करेंगे. साथ ही साथ हम discuss करेंगे इस पर पूछे गए question और ऐसे questions जो examiner in particular sections पर पूछ सकता है. सो विदाउट वेस्टिंग योर मच टाइम लेट्स स्टार्ट द टॉपिक. बर्डन ऑफ प्रूफ सेक्शन 101 to 104. सो द इंट्रोडक्शन ऑफ बर्डन ऑफ प्रूफ इज दैट द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रूव अ थिंग इज कॉल्ड बर्डन ऑफ प्रूफ. सो वेन एवर the responsibility on any persons to prove something, it means the burden of proof is on that particular person. तो कोई चीज existence में है ये प्रूव करने की जिम्मेदारी जिसकी रहेगी burden of proof उसे कहते हैं, उस पर burden of proof है ऐसा माना जाएगा. When a person is required to prove the existence or truthfulness of a fact, he is said to have the burden of proving that fact. So whenever if any person is having a responsibility to prove a truthfulness of any fact, it means the burden of proof lies on that particular person. तो अगर कोई चीज का कोई चीज की सच्चाई प्रूव करने की अगर जिम्मेदारी मेरी होगी, responsibility अगर मुझ पर है तो burden of proof lies on me, burden of proof मुझ पर रहेगा. I have to prove that truthfulness of that particular fact. वो fact का truthfulness मुझे ही prove करना पड़ेगा. The burden of proof is the obligation on a party to establish such fact in issue or relevant fact in a case to the required degree of certainty in order to prove its case. So whenever any person wants to prove his case, wants to establish his case, wants to prove the obligation of any other party, then he has to prove up to a certain degree of certainty. तो अगर किसी पर्सन को कोई फैक्ट को एस्टैब्लिश करना है, कोई केस को प्रूव करना है, तो उसको एक सर्टेनिटी, डिग्री ऑफ सर्टेनिटी पे उसको प्रूव करना पड़ेगा. अगर मैं कह रहा हूं कि ए ने मर्डर किया है तो आई हैव टू प्रूव द एक्ट ऑफ दैट पर्टिकुलर पर्सन. ए ने मर्डर किया ये प्रूव मुझे करना पड़ेगा अब डिग्री ऑफ सर्टेनिटी के साथ, मुझे बियॉन्ड ऑल रीजनेबल डाउट वो प्रूफ करना पड़ेगा यस उसी पर्सन ने ऑफेंस किया है. फॉर एग्जांपल इन अ केस ऑफ मर्डर प्रोसिक्यूशन में अलेज दैट ऑल द कंडीशन कॉन्स्टिट्यूटिंग अ मर्डर आर फुलफिल्ड, ऑल सच कंडीशन आर फैक्ट्स इन इशू एंड देयर इज एन ऑब्लिगेशन टू प्रूव देयर एग्जिस्टेंस. द ऑब्लिगेशन इज अ बर्डन ऑफ प्रूफ. सपोज इफ देयर इज अ केस ऑफ मर्डर, it is a duty of prosecution to prove the guilt of accused person beyond all reasonable doubt. The prosecution has to prove that whatever the condition for constituting the offense of murder, all the condition has been fulfilled. It is the duty of the prosecution to prove that fact. प्रोसिक्यूशन की ड्यूटी रहेगी, सपोज अगर मर्डर का ऑफेंस है तो प्रोसिक्यूशन को प्रूव करना पड़ेगा कि ये जो पर्टिकुलर मर्डर हुआ ये पर्सन ने किया है, मर्डर के लिए जो जो इसेंशियल कंडीशन है वो सब इसेंशियल कंडीशन फुलफिल हुई है, ऐसा प्रोसिक्यूशन को प्रूव करना पड़ेगा. और ये जो ऑब्लिगेशन है प्रोसिक्यूशन पे ये चीजें प्रूव करने का, यही ऑब्लिगेशन को हम बर्डन ऑफ प्रूफ कहेंगे. नाउ सेक्शन 101 वी विल discuss. Burden of proof is discussed under section 101. So whoever desires any court to give judgment as to any legal right or liability dependent on the existence of a fact which he asserts must prove that those facts exist. So the person who wants to prove something, if the wish of any person is that the court should decide a case in his favor, then he must prove that those fact is in existence. Suppose अगर मैं चाहता हूं कि कोर्ट मेरे फेवर में केस डिसाइड करे, या मैं चाहता हूं कि मैं जो कह रहा हूं वो कोर्ट वो बात को माने, तो वो फैक्ट
जो मैं कह रहा हूं कि ये फैक्ट एग्जिस्टेंस में है या ऐसा हुआ है, तो ऐसा हुआ ये प्रूफ करने की जिम्मेदारी मेरी रहेगी, एंड दैट इज कॉल्ड अ बर्डन ऑफ प्रूफ। आई हैव टू प्रूव दैट सच एंड सच फैक्ट इज इन एग्जिस्टेंस, सच एंड सच एक्ट हैपेंस, ये एक्ट हुआ, ये फैक्ट एग्जिस्टेंस में है, ये मुझे प्रूफ करना पड़ेगा। अगर मैं कह रहा हूं कि ए ने मर्डर किया, मुझे ए ने मर्डर किया ये प्रूफ करना पड़ेगा। अगर मैं कह रहा हूं कि ए ने मेरे प्रॉपर्टी का अनलॉफुल पोजेशन लिया, उसका पोजेशन अनलॉफुल है, ये मुझे प्रूफ करना पड़ेगा। अगर मैं कोर्ट के में केस फाइल कर रहा हूं और मैं कह रहा हूं कि रिकवरी ऑफ ओनरशिप, डिक्लेरेशन ऑफ ओनरशिप का, कि मैं ओनर हूं वो प्रॉपर्टी का, तो ओनरशिप प्रूफ करने की जिम्मेदारी मेरी है। मतलब ये हुआ कि अगर मैं चाह रहा हूं कि कोर्ट मेरे फेवर में कोई केस डिसाइड करे, तो जो फैक्ट के बेस पे मैं चाहता हूं वो फैक्ट को प्रूफ करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी रहेगी, एंड दैट इज कॉल्ड अ बर्डन ऑफ प्रूफ। सो व्हेन अ पर्सन इज बाउंड टू प्रूव द एग्जिस्टेंस ऑफ एनी फैक्ट, इट इज सेड दैट द बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज ऑन दैट पर्टिकुलर पर्सन। सो व्हेन एवर एनी पर्सन इज बाउंड टू प्रूव द एग्जिस्टेंस ऑफ एनी फैक्ट, इट मीन्स that the burden of proof lies on that particular person. As I have earlierly mentioned that, suppose if I have mentioned before the court of law that A has committed the offense of murder, और मैं ये कह रहा हूं कि A ने murder किया, तो burden of proof मुझ पर रहेगा A ने murder किया ये साबित करने का। Now there is an example. Ram desires a court to give judgment that Paul shall be punished for a crime which Ram says Paul has committed. So in this particular example, Ram is having a desire that there Paul should be punished for a particular offense. कि यहाँ पर राम ये चाहता है कि कोर्ट पॉल को एक क्राइम के लिए पनिश करे, that is the wish of Ram. Now, Ram must prove that Paul has committed the crime. Under such a circumstances, the burden of proof lies on Ram. Ram has to prove that the Paul has committed an offense. तो यहाँ पर राम चाह रहा है कि कोर्ट पॉल को पनिशमेंट दे क्राइम के लिए, तो यहाँ पर बर्डन ऑफ प्रूफ राम पे रहेगा, राम को प्रूफ करना पड़ेगा कि पॉल ने कोई क्राइम किया है, तो बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज ऑन राम। Another example is that Ram desires a court to give judgment that he is entitled to certain land in the possession of Paul by reason of facts which he asserts and which Paul denies to be true. In this particular example, Ram wants to recover a possession from the Paul, and as per the contention of Ram, Paul's possession is unlawful one and पॉल डिनाइज। तो ये केस में क्या हुआ कि राम ने सूट फाइल किया रिकवरी ऑफ पोजेशन का पॉल के अगेंस्ट में। राम का कहना ये है कि पॉल का अनलॉफुल पोजेशन है जो कि पॉल डिनाई कर रहा है। नाउ राम मस्ट प्रूव द एग्जिस्टेंस ऑफ दोस फैक्ट। इन दिस पर्टिकुलर एग्जांपल राम मस्ट प्रूव दैट द पोजेशन ऑफ पॉल इज अनलॉफुल वन। तो यहां पर जो राम ने सूट फाइल किया, सूट किसने फाइल किया, यहां पर राम ने सूट फाइल किया, राम का कहना ऐसा है कि जो पॉल का पोजेशन है वो अनलॉफुल है, तो यहां पर ड्यूटी भी राम की रहेगी, बर्डन ऑफ प्रूफ भी राम पे रहेगा प्रूफ करने का कि पॉल का जो पोजेशन है वो अनलॉफुल पोजेशन है। सो दैट इज द ड्यूटी ऑन राम टू प्रूव द एग्जिस्टेंस ऑफ दोज फैक्ट। नाउ द प्रोबेबल क्वेश्चन ऑन सेक्शन 101, Ram desires a court to give judgment that Paul shall be punished for a crime which Ram says Paul has committed. The burden of proof lies on Ram, Paul, Ram and Paul both, none of the above. तो अगर हम एग्जाम्पल को बारीकी से देखें, इसके पहले हमने एग्जाम्पल देखा था कि एग्जाम्पल में Ram must prove that Paul has committed the crime. In this particular example, the correct answer is first, Ram is having a burden of proof to prove that the Paul has committed a crime. तो यहां पर burden of proof Ram पर रहेगा। Now section 102, on whom burden of proof lies? तो burden of proof किस पर रहेगा, ये section 102 बात करता है इसकी। तो the burden of proof in a suit or proceeding lies on that person who would fail if no evidence at all were given on either side. So that is the provision of section 102. The burden of proof in any suit or in any criminal proceeding lies on such person who would fail if no evidence is given by either side. समझ रहे हो कि यहां पर यह कहा गया है कि burden of proof civil suit में या criminal proceeding में उस person पे रहेगा कि जो person केस हार जाएगा अगर किसी ने भी कोई evidence court के सामने पेश नहीं किया।
समझ रहे हो कि अगर कोई एविडेंस कोर्ट के सामने पेश नहीं हुआ तो हारेगा कौन? जो हारेगा बर्डन ऑफ प्रूफ उस पर। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एग्जाम्पल के जरिए समझाने की कोशिश करता हूं कि होगा ऐसा कि मैंने एफआईआर लॉन्च किया कि ए ने क्राइम किया, ए ने मर्डर किया। अब क्या होगा यहां पर? बर्डन ऑफ प्रूफ किस पे रहेगा? 102 सेक्शन 102 ये कहता है कि अगर एविडेंस एक भी नहीं दिया गया तो कौन हारेगा? सपोज मैं कह रहा हूं कि ए ने मर्डर किया और अब ना मैं कोई एविडेंस पेश कर सका, एक भी एविडेंस पेश नहीं कर सका, तो केस कौन हारेगा? मैं हारूंगा, क्योंकि मुझे प्रूफ करना पड़ेगा उसकी गिल्ट, उसने मर्डर किया है। अगर मेरे पास कोई एविडेंस ही नहीं है तो कोर्ट मेरे अगेंस्ट में केस डिसाइड करेगा। आई विल फेल इन दैट पर्टिकुलर केस। सो अंडर सच सर्कमस्टांसेस बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज ऑन मी टू प्रूव दैट ए हैज कमिटेड द ऑफेंस ऑफ मर्डर। तो बर्डन ऑफ प्रूफ मुझ पे रहेगा कि ए ने मर्डर किया है। फॉर एग्जाम्पल, राम सूज पॉल फॉर मनी ड्यू ऑन अ बॉन्ड। तो यहां पर राम ने पॉल के अगेंस्ट में सूट फाइल किया कि पॉल के अगेंस्ट में मनी ड्यू है ऑन अ बॉन्ड। अब यहां पर क्या हुआ? द एग्जीक्यूशन ऑफ द बॉन्ड इज एडमिटेड बट पॉल सेज दैट इट वॉज ऑब्टेन्ड बाय फ्रॉड। तो पॉल ने तो एग्जीक्यूशन ऑफ बॉन्ड को एडमिट किया कि हां ऐसा बॉन्ड एग्जीक्यूट हुआ है, लेकिन वो बॉन्ड कैसा एग्जीक्यूट हुआ है? बाय फ्रॉड, फ्रॉड के जरिए, विच ए डिनाइज, जो कि राम कह रहा है कि ऐसा कुछ फ्रॉड वगैरह हुआ ही नहीं। If no evidence were given on either side, Ram would succeed as the bond is not disputed and the fraud is not proved. समझ रहे हो? अब यहां पर क्या हुआ कि राम ने सूट फाइल किया पॉल के अगेंस्ट में कि आपके अगेंस्ट में जो बॉन्ड ड्यू है वो आपने मुझे पे नहीं किया, लेकिन पॉल ने ऐसा बॉन्ड एग्जीक्यूट हुआ ये माना, लेकिन वो बाय फ्रॉड एग्जीक्यूट हुआ ऐसा उसका कहना था, जो कि राम कह रहा है कि ऐसा फ्रॉड विराड कुछ भी नहीं हुआ। अब अगर दोनों साइड से एविडेंस नहीं दिया गया तो यहां पर राम केस जीत जाएगा, क्योंकि अगर पॉल को केस जीतना है तो पॉल को एविडेंस देना पड़ेगा फ्रॉड का। अगर एविडेंस नहीं दे सका तो कौन जीतेगा? राम वुड सक्सीड। सो इन दिस पर्टिकुलर केस द बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज ऑन पॉल टू प्रूव दैट द बॉन्ड वॉज ऑब्टेन्ड बाय फ्रॉड। तो यहां पर बर्डन ऑफ प्रूफ पॉल पे रहेगा कि वो बॉन्ड फ्रॉड से लिया गया ये प्रूव करने का। देयरफॉर द बर्डन ऑफ प्रूफ इज ऑन पॉल। नाउ देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन बर्डन ऑफ प्रूफ एंड ऑनर्स। अब्दुल्ला मोहम्मद वर्सेज स्टेट। इन दिस केस अपेक्स कोड एक्सप्लेन द डिफरेंस बिटवीन बर्डन एंड ऑनर्स। It was held that burden of proof lies upon the person who has to prove a fact and it never shift, but the onus of proof shift. So in this particular case, the court differentiate between burden and onus. So in this particular case, the court says that the burden of proof lies on the person who has to prove a fact and it never shift. The burden of proof never shift at all, but the onus of proof shifts. तो इस केस में कोर्ट ने यह कहा कि बर्डन ऑफ प्रूफ एक ही पर्सन पे रहेगा, अगर मुझ पे बर्डन ऑफ प्रूफ है तो वो मुझे ही प्रूफ करना पड़ेगा, वो शिफ्ट नहीं हो सकता किसी और पर्सन पर। बट ऑनस ऐसा है कि जो किसी और पर्सन पर शिफ्ट हो सकता है। सच अ शिफ्टिंग ऑफ ऑनस इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस इन इवैल्यूएशन ऑफ एविडेंस। तो ये जो शिफ्टिंग ऑफ ऑनस है ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है इवैल्यूएशन ऑफ एविडेंस में। So basically, the burden lies on the prosecution, but there are times when the accused is called upon to prove that his case falls under an exception. So generally, in a criminal case, the burden of proof lies on prosecution. When the accused is called upon to prove that his case falls under an exception. But there are times, jab normally, initially क्या हो रहा है कि burden of proof किस पर है? Burden of proof प्रोसिक्यूशन पे होता है क्रिमिनल केस में अक्यूज्ड की गिल्ट प्रूव करने का। बट कुछ टाइम ऐसा होता है कि जहां पर अक्यूज्ड को यह चांस दिया जाता है कि भाई तेरा केस जनरल एक्सेप्शन में आता है क्या, तेरे पास कोई डिफेंस है क्या लेने के लिए, देन द ऑनस इज ऑन द अक्यूज्ड टू प्रूव हिज केस अंडर एक्सेप्शन। सो व्हेनेवर द अक्यूज्ड क्लेम दैट हिज केस इज इन जनरल एक्सेप्शन, so to prove such a general exception the burden of proof lies on the accused person। तो अगर accused ये कहता है कि मेरा case general exception में आता है तो general exception में उसका case है, ये prove करने की जिम्मेदारी किस पर हो जाएगी? accused पे, and that is called onus। तो criminal case में primary duty है accused की guilt prove करने की,
प्रोसिक्यूशन की, लेकिन जब अक्यूज का टर्न आता है और अक्यूज ये कहता है कि उसका केस जनरल एक्सेप्शन में आता है तो ऑनर्स शिफ्ट होता है और अक्यूज को प्रूव करना होता है कि उसका केस जनरल एक्सेप्शन में आता है। अब सेक्शन 102 पे प्रोबेबल क्वेश्चन है, ए सूज बी फॉर लैंड ऑफ विच बी इज इन पोजिशन एंड विच एज ए असर्ट्स वॉज लेफ्ट टू ए बाय द विल ऑफ सी B's father. If no evidence were given on either side, B would be entitled to retain his possession, applying section 102 Indian Evidence Act. The burden of proof is on A, the burden of proof is on B, the burden of proof is on C, none of the above. So in this particular example, the burden of proof is on A. क्योंकि ए ने सूट फाइल किया था तो बर्डन ऑफ प्रूफ ए पे रहेगा, अगर कोई भी एविडेंस नहीं दिया गया किसी भी तरफ से तो ए केस हार जाएगा, इसलिए बर्डन ऑफ प्रूफ ए पर है इस पर्टिकुलर केस में। नाउ सेक्शन 103, बर्डन ऑफ प्रूफ एज टू पर्टिकुलर फैक्ट। अब एज टू पर्टिकुलर फैक्ट बर्डन ऑफ प्रूफ है, द बर्डन ऑफ प्रूफ एज टू एनी पर्टिकुलर फैक्ट लाइज ऑन दैट पर्सन हु विशेस द कोर्ट टू बिलीव इन इट्स एग्जिस्टेंस। सपोज इफ आई वॉन्ट टू put forth before the court of law any particular fact, okay, so and so fact is in existence, so the burden of proof lies on me to prove that particular fact. तो क्या होगा कि अगर मैं ये चाहता हूं कि court ये particular fact है ऐसा माने, कोर्ट ऐसा बिलीव करे कि यस ये फैक्ट है और वो फैक्ट मैं कोर्ट के सामने रख रहा हूं, तो बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज ऑन मी टू प्रूव दैट पर्टिकुलर फैक्ट, कि ये फैक्ट है ऐसा प्रूव करने का बर्डन मुझ पर रहेगा। अनलेस इट इज प्रोवाइडेड बाय एनी लॉ दैट द प्रूफ ऑफ दैट फैक्ट शल लाई ऑन एनी पर्टिकुलर पर्सन। कब तक मुझ पर रहेगा? जब तक लॉ ये नहीं कहता कि नहीं ये फैक्ट प्रूव करने का किसी और की जिम्मेदारी है। अगर लॉ में किसी और की जिम्मेदारी ठहराई हुई है तो उसको प्रूव करना पड़ेगा, अगर लॉ में ऐसा कुछ नहीं है तो अगर मैं पर्टिकुलर फैक्ट कोर्ट के सामने पेश कर रहा हूं और मैं चाह रहा हूं कि कोर्ट इस पर्टिकुलर फैक्ट को माने तो बर्डन ऑफ प्रूफ मुझ पर रहेगा वो फैक्ट प्रूव करने का। अब यहां पर भी एग्जाम्पल है, राम प्रोसिक्यूट्स पॉल फॉर थेफ्ट। तो यहां पर राम ने चोरी का इल्जाम लगाया पॉल पर, राम विशेज द कोर्ट टू बिलीव दैट पॉल एडमिटेड द थेफ्ट टू नरेश। और राम ये चाहता था कि कोर्ट इस पर भरोसा करे कि पॉल ने नरेश के सामने उसकी चोरी का गुनाह कबूल किया। समझ रहे हो, राम ने पॉल को प्रोसिक्यूट किया, पॉल के अगेंस्ट में एफआईआर रजिस्टर्ड किया चोरी के लिए, और राम का ये मानना था, राम का ये विश थी कि कोर्ट इस बात को माने कि पॉल ने नरेश के सामने चोरी का गुनाह कबूल किया। राम मस्ट प्रूव द एडमिशन। तो यहां पर राम को वो कन्फेशन या एडमिशन प्रूव करना पड़ेगा, राम को ये प्रूव करना पड़ेगा कि पॉल हैज कन्फेस्ड हिज गिल्ट बिफोर नरेश। तो राम को प्रूफ करना पड़ेगा कि पॉल ने नरेश के सामने चोरी का गुनाह कबूल किया। द बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज ऑन राम, क्योंकि राम ये चाह रहा है कि पर्टिकुलर फैक्ट है कि भाई पॉल ने नरेश के सामने गुनाह कबूल किया, तो राम को प्रूफ करना पड़ेगा वो कन्फेशन। तो अमीर हुसैन वर्सेस स्टेट ऑफ त्रिपुरा, इट हैज बीन हेल्ड दैट वेयर द अक्यूज्ड प्लीड्स द अलीबी द बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज ऑन हिम टू प्रूव द प्ली ऑफ अलीबी। So, in this particular case, the court says that whenever the accused pleads the defense of alibi, he must prove, the burden of proof lies on the accused to prove the defense of alibi. अगर कोई accused ये कह रहा होगा कि गुनाह जब हुआ, offense जब हुआ, वो कहीं और था, spot पे था ही नहीं, या वो city में था ही नहीं, वो कहीं और था, that is called plea of alibi. Defense of alibi क्या कहेंगे? The person is elsewhere. Accused ये कह रहा है कि जब offense हुआ वो वहां था ही नहीं, तो ये डिफेंस ऑफ अलीबी प्रूफ करने की जिम्मेदारी किसकी है? द बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज ऑन अक्यूज्ड, अक्यूज्ड पे बर्डन ऑफ प्रूफ रहेगा, उसको प्रूफ करना पड़ेगा कि ऑफेंस जिस टाइम हुआ वो उस वहां था नहीं बल्कि कहीं और था। अनदर केस, जुलेखा खातून वर्सेस द स्टेट ऑफ अनदर, द स्टेट एंड अनदर, वेयर द वाइफ प्रोड्यूस निकाहनामा एज अ प्रूफ ऑफ मैरिज एंड द हस्बैंड डिनाइड द निकाहनामा। इस केस में क्या हुआ कि जहां पर अगर फॉर एग्जाम्पल वाइफ ने निकाहनामा पेश किया कोर्ट में कहके टू प्रूफ मैरिज, मैरिज को प्रूफ करने में, जो कि हस्बैंड डिनाई कर रहा है निकाहनामे को, इट हैज बीन हेल्ड दैट द बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज ऑन द हस्बैंड टू प्रूफ दैट वाइफ वाज नॉट हिज लीगली वेडेड वाइफ। तो यहां पर क्या हुआ कि वाइफ ने तो निकाहनामा पेश किया कोर्ट में लेकिन हस्बैंड डिनाई कर रहा है, तो बर्डन ऑफ प्रूफ किस पर रहेगा? हस्बैंड पे रहेगा, हस्बैंड को यह प्रूफ करना पड़ेगा कि वो उसकी लीगली वेडेड वाइफ
नहीं है. नाउ सेक्शन 104, बर्डन ऑफ प्रूविंग फैक्ट टू बी प्रूव्ड टू मेक एविडेंस एडमिसिबल. सो द बर्डन ऑफ प्रूविंग एनी फैक्ट नेसेसरी टू बी प्रूव्ड इन ऑर्डर टू इनेबल एनी पर्सन टू गिव एविडेंस ऑफ एनी अदर फैक्ट. तो एक फैक्ट को पहले प्रूव करना पड़ेगा, ये फैक्ट प्रूव हुआ तभी दूसरा फैक्ट कोर्ट के सामने पेश करने के लिए पर्सन इनेबल होगा. तो बर्डन ऑफ प्रूफ इज ऑन द पर्सन हु विशेस टू गिव सच एविडेंस. तो बर्डन ऑफ प्रूफ किस पे रहेगा? जो पर्सन एविडेंस पेश करना चाह रहा है उस पर. हम एग्जांपल के जरिए समझने की कोशिश करेंगे. राम विशेस टू प्रूव अ डाइंग डिक्लेरेशन बाय पॉल. अब यहां पर राम कोर्ट में पॉल का डाइंग डिक्लेरेशन पेश करना चाह रहा और राम यह चाह रहा है कि कोर्ट ने पॉल का डाइंग डिक्लेरेशन एडमिट करना चाहिए. तो क्या होगा? राम मस्ट प्रूव पॉल्स डेथ. तो डाइंग डिक्लेरेशन एज ए डाइंग डिक्लेरेशन कोर्ट में स्टेटमेंट पेश कर रहा है पॉल का अगर राम, तो राम को पहले प्रूफ करना पड़ेगा पॉल की डेथ. राम मस्ट प्रूव पॉल्स डेथ. जब पॉल की डेथ प्रूफ करेगा राम, तभी पॉल का स्टेटमेंट एज ए डाइंग डिक्लेरेशन कोर्ट में एडमिट होगा, अदरवाइज नॉट. इफ राम फेल्स टू प्रूव पॉल्स डेथ, द स्टेटमेंट विल नॉट बी एडमिटेड बाय अ कोर्ट एज अ डाइंग डिक्लेरेशन. तो राम चाह रहा है कोर्ट में कि ये स्टेटमेंट पॉल का है, एज अ डाइंग डिक्लेरेशन कोर्ट उसको माने, तो राम पे बर्डन ऑफ प्रूफ है कि पहले पॉल की डेथ हुई ये प्रूफ करे. सो दैट इज द एग्जाम्पल अंडर सेक्शन 104. Another example is that Ram wishes to prove by secondary evidence the contents of a lost document. तो यहां पर राम ये चाह रहा है कोर्ट में कि contents of document को प्रूव करना चाह रहा है by secondary evidence. और राम का ये कहना है कि ये document मेरा खो चुका है, original खो चुका है, lost हो चुका है, और वो secondary evidence कोर्ट के सामने देना चाह रहा है. तो उस situation में क्या होगा? Court secondary evidence admit कब करेगा? Ram must prove that the document has been lost. तो पहले कोर्ट सेकंड एज ए सेकेंडरी एविडेंस एडमिट कब करेगा? पहले राम अगर ये प्रूव करता है कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट गुम हो चुका है, तभी कोर्ट एज ए सेकेंडरी एविडेंस को मानेगा, अदरवाइज नहीं. अगर राम ये प्रूव कर नहीं सका कि डॉक्यूमेंट गुम हो चुका है, तो सिचुएशन में कोर्ट डिनाई करेगा सेकेंडरी एविडेंस. तो एक फैक्ट का दूसरे फैक्ट पर डिपेंड होगा. ये सेक्शन 104 है. अकॉर्डिंग टू दिस सेक्शन द एडमिसिबिलिटी ऑफ वन फैक्ट डिपेंड्स अपॉन द प्रूफ ऑफ अनदर फैक्ट. तो एक फैक्ट की एडमिसिबिलिटी दूसरे फैक्ट के प्रूफ पे डिपेंड करती है. सो इट इज अ कंडीशन प्रेसिडेंट टू प्रूव द पर्टिकुलर फैक्ट. तो वो पहला फैक्ट डाइंग डिक्लेरेशन एज अ स्टेटमेंट अगर एडमिट करना है तो डेथ प्रूफ करना पड़ेगा. सेकेंडरी एविडेंस देना है तो डॉक्यूमेंट खो चुका है ये प्रूफ करना पड़ेगा. अब प्रोबेबल क्वेश्चन है 104 पे. A wishes to prove a dying declaration by B on whom burden of proof lies under section 104 of Indian Evidence Act 1872. So A does need to prove B's death. A must prove B's death either A, either one or two, none of the above. तो अगर हम यहां देखें तो burden of proof is on the person who wishes to give such evidence. तो यहां पर A must prove B's death. तो option second is a correct one. यहां पर option second correct answer है कि ए को प्रूफ करना पड़ेगा बी की डेथ, तभी कोर्ट मानेगा, अदरवाइज नॉट. सो दिस इज द फर्स्ट पार्ट ऑफ बर्डन ऑफ प्रूफ. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक. इफ यू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, हिट द नोटिफिकेशन बटन, हिट द लाइक बटन एंड शेयर दिस वीडियो विथ योर फ्रेंड्स. थैंक यू वेरी मच.